आज हम बनाने वाले हैं बिहार की एक फेमस चिकन करी की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी होती है, फ्लेवरफुल होती है। काफ़ी पुरानी रेसिपी में से एक है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनती है। तो कैसे बनती है बिहारी चिकन करी की रेसिपी, चलिए देखते हैं। तो ये है बढ़िया मसालेदार चिकन करी की रेसिपी। इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो और मेरे खाने के दीवानों, कैसे हैं आप सब। तो मैंने चिकन लिया है लगभग 700 ग्राम। इसमें मैंने हल्दी ऐड कर दी है। तो इसको पहले हम मैरिनेट करेंगे। अच्छी तरह से हम पहले मिक्स कर लेंगे हल्दी को। हल्दी मिक्स होने के बाद हम इसको आधे घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो इसको रखते हैं साइड में। तो आधे घंटे के बाद मैंने कढ़ाई को लिया है। कढ़ाई गर्म होने के बाद हम इसमें तेल ऐड कर देंगे। तेल मैं सरसों का ले रहा हूँ, तो आप भी सरसों का तेल लीजिएगा। तेल जब गर्म हो जाए, अच्छी तरह से गर्म होने के बाद हम इसमें अपने चिकन के पीस ऐड कर देंगे। तो हमने चिकन को अच्छी तरह से फ्राई करना है। तो तकरीबन 7 से 8 मिनट में आपको चिकन हल्का सा फ्राई हो जाएगा। आपको इतना ही फ्राई करना है। ये देखिए, होने के बाद हम अपने चिकन करी की तैयारी करेंगे। जिसके लिए मैंने खड़े मसाले लिए हैं, जिसमें मैंने 2 तेज़ पत्ते लिए हैं, दालचीनी ली है, 7 से 8 काली मिर्च के दाने लिए हैं, 3-4 लौंग, 1 चम्मच जीरा, 4 लाल मिर्च खड़ी वाली, काली इलायची, हरी इलायची। मसालों में बस इतना ही लेना है। दूसरी तरफ उसी कढ़ाई में जिसमें हमने चिकन फ्राई किया था, उसी तेल में लाल साबुत मिर्च और तेज़ पत्ता डाल देंगे और सारे खड़े मसाले भी डाल देंगे, जिससे कि तेल में बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। हल्का सा ये मसाला भुनने के बाद उसमें तुरंत प्याज डाल देंगे और प्याज को सुनहरा होने तक पकाना है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखें और आराम से उसे सुनहरा होने तक पका लें। अब इस प्याज को ढक के पकाना है। अगर ढक के नहीं पकाएंगे तो बढ़िया टेस्ट नहीं आएगा, फ्लेवर सारा उड़ जाएगा इसका। तो इसे ढक ढक कर पकाएं, जिससे प्याज और मसालों का बढ़िया फ्लेवर आए। अब प्याज जब भुनने लगे तो लहसुन लेंगे। इसमें मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। तो प्याज को पकते हुए 5 मिनट हो गए हैं। तो लहसुन को भी हम डाल देंगे कढ़ाई में। लहसुन डालने के बाद चला लेंगे, फिर ढक देंगे और फिर से हम मीडियम फ्लेम पे पकाते रहेंगे। तो ढकते रहें और चलाते रहें। यही प्रोसेस हमें बार बार करना है। प्याज हमारे हल्के से सुनहरे हो गए हैं। इस स्टेज पे हमने हरी मिर्च, लहसुन और अदरक को हमने हल्का सा कूट लिया है और वो भी इसमें ऐड कर देंगे और प्याज के साथ हम इसको 3 मिनट तक और अच्छी तरह से भून लेंगे। हम इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। अच्छी तरह से भून लेंगे। इसके बाद हमारे मसालों की बारी आएगी। गैस को हमने एकदम धीमा किया है। इसके बाद इसमें हल्दी ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद ये धनिया पाउडर डालेंगे। इसके बाद हम इसमें तीखी वाली लाल मिर्च को ऐड करेंगे और गरम मसाला भी ऐड कर देंगे। गैस को हमने एकदम लो किया है और ये हमारे मसाले जले ना, इसलिए हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, जिससे हमारे मसाले जले ना। आँच को हमने धीमी रखना है और इसको 2 मिनट के लिए मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे।
कड़छी को हमने चलाते रहना है। तो 2 मिनट हो चुके हैं और हमारे मसाले भी अच्छी तरह से पक गए हैं और इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें हम चिकन ऐड कर देंगे। तो ये रहा हमारा चिकन, इसको हम सारा इसमें पलट देंगे और मसालों में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। और ये जो कढ़ी बनती है इसमें थोड़ा सा पानी होता है, क्योंकि इसे बाटी के साथ या चावल के साथ ज़्यादा खाया जाता है। पर हम पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे और अच्छी तरह से पानी डाल के इसे मिक्स कर देंगे। तो चलिए इसमें पानी डालते हैं, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो इसको उबाल आने तक ऐसे रखेंगे। तो ये देखिए उबाल आ गया है इसमें। तो इसको हम ढक देंगे और 15 मिनट के लिए मीडियम गैस पे ऐसे ही पकते रहेंगे। तो 15 मिनट हो गए हैं और देखते हैं हमारा चिकन का क्या हाल है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो लहसुन है अच्छी तरह से पक गया है और हमारा चिकन भी अच्छी तरह से पक गया है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें कसूरी मेथी है वो ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए और इसको खुली आंच पे 2 मिनट के लिए और पका लेंगे। जो इसकी कंसिस्टेंसी है वह एकदम से थिक हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं तो इसकी ग्रेवी है जो कितनी थिक हो गई है। गैस को कर देते हैं बंद। तो ये चिकन की रेसिपी है, इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो आप एक बार इसको ज़रूर बना के देखिए। तो ये देखिए हमारी चिकन करी ये देखिए इसकी जो ग्रेवी है कितनी थिक बनी है और ये देखिए चिकन भी अच्छी तरह से पका हुआ है। तो ये देखिए इसकी ग्रेवी कितनी सिल्की बनी है। तो आप इसको ज़रूर बनाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको आगे फैमिली में शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।